Hello everybody, I welcome you all for today's session. आज का जो session है हम लोग शुरू करेंगे system of classification. Last session के अंदर हम लोग system of classification के अंदर four kingdom system तक आए थे. You know that and you should remind that. Okay? Now from today we are starting the next system of classification, that is five kingdom system. Now five kingdom of classification, it is proposed by Sir R.H. Whittaker. It is proposed by Sir R.H. Whittaker. Okay? And it is proposed in year 1969. Five Kingdom System of Classification ko R.H. Whittaker ne propose kiya 1969 ke andar. Four Kingdom System ke andar humne dekha. In that Kingdom System, there are four kingdoms. Okay? Planti, Animalia, then Monera, and last one is a Protista. Okay, that are four. One kingdom is added by the R.H. Whittaker. Ek kingdom R.H. Whittaker ne add kiya. Ab wo kingdom kaun sa add kiya? To pehle jo paanch, pehle jo char the, in that the five kingdoms are, isme kaun kaun si kingdom hai? In that the five kingdom are, the first is, that is Monera. Now here, you can see that in last kingdom system, we placed at first position, that is kingdom Planti. After that we placed kingdom Animalia. After that we placed kingdom Monera. And after that we placed the Protista. It is depend on the scientist who added that kingdom. Ye jo bhi hum logon ne usko arrange kiya, wo kis tarike se hai? Ke जो भी कोई साइंटिस्ट है जिन्होंने उसको उस किंगडम सिस्टम को डिस्कवर किया तो उस हिसाब से ऑन द बेसिस ऑफ दैट हमने क्या किया एक एक किंगडम ऐड करते गए. तो अब यहां पर हम लोग जो किंगडम की पोजीशन देने वाले हैं तो ये पोजीशन ऑन द बेसिस ऑफ इवोल्यूशन है. आपको समझ में आ रहा है? दिस पोजीशन इज ऑन द बेसिस ऑफ इवोल्यूशन. मीन्स द फर्स्ट ऑर्गेनिज्म हु केम ऑन द अर्थ, पहला ऑर्गेनिज्म जो अर्थ पर आया, फिर उसके बाद कौन सा, फिर उसके बाद कौन सा, फिर उसके बाद कौन सा, इस तरीके से हम क्या करेंगे इसको अरेंज करते जाएंगे. नाउ सेकंड किंगडम ही प्लेस्ड इन द फाइव किंगडम सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, दैट इज प्रोटिस्टा. देन थर्ड किंगडम ही प्लेस्ड इन हिज फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, दैट इज एन फंगाई. देर आर वेरियस pronunciation for it. In this I am taking the pronunciation, that is fungi. Somewhere some peoples are saying that fungi, okay, some people saying that fungi, okay. So pronunciation is no matter, yahan par pronunciation koi matter nahi karta, theek hai. Lekin isko yaad mein rakho, fungi mostly pronunciation liya jata. Now fourth kingdom he added in the five kingdom classification, that is kingdom Planti. Okay, and the fifth kingdom he added, that is an kingdom Animalia. Okay, so this is an five kingdom classification. He arranged the five kingdoms in the manner that is on the basis of evolution. Jis manner mein isko arrange kiya gaya वो इवोल्यूशन के बेसिस पर है. पहला ऑर्गेनिज्म अर्थ पर कौन सा आया, फिर उसके बाद कौन सा, और कैसे ये ऑर्गेनिजम्स मॉडिफाई होते गए, किस तरीके से मॉडिफाई. अब हम इसकी फिगर, हम इसको फिगर बेस देखेंगे. ही क्लासिफाई दी और ही कैटेगराइज दी ऑर्गेनिजम्स इन दी फाइव किंगडम ऑन द बेसिस ऑफ, इसके लिए बेस है. क्या कंसिडर किया इसने? सो इट इज ऑन द बेसिस ऑफ पांच कैरेक्टर यहां पर उन्होंने यूज किए. एक तो फर्स्ट, दैट इज एन सेल टाइप. पहला जो है वो सेल टाइप है. सेकंड वन,
that is an body organization. Second one is body organization. Some books, in some books there is an thallus organization. Thallus actually the body, okay? So body organization. Third thing he used for this type of classification, that is an mode of nutrition. Mode of nutrition. Fourth thing he used for the purpose of classifying the organisms in the different categories, that is mode of reproduction. Mode of reproduction. And fifth, which is most important, but at fifth stage, that is an on the basis of evolution. We already given the number on the basis of evolution. हम लोगों ने यहां पर number evolution के basis पर दिया है. अब इसमें ये सारे characters को इसमें use किया. NEET के अंदर एक बार question पूछा गया MCQs के अंदर कि Whittaker ने five kingdom classification mostly किस basis पर derived किया. On which basis the Whittaker derived the five kingdom classification? ऐसे वो question था. So most important character on the basis of that he derived the five kingdom classification, that is an mode of nutrition. इसको याद रखो, इसको याद रखो. इसको आप लोगों ने IMP कहा तो भी चलेगा. हाँ, NCERT ने इस तरीके से इसको स्टेटमेंट दिया है, ठीक है? तो वो इंपॉर्टेंट है. ऑल कैरेक्टर्स आर इंपॉर्टेंट. इसमें सभी कैरेक्टर इंपॉर्टेंट है, सभी थिंग कंसिडरेबल है, लेकिन इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट इज ए मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है? अब कुछ बुक के अंदर और एक कैरेक्टर ऐड किया उन्होंने, दैट इज सेल वॉल. कुछ जगह पर क्या किया, सेल वॉल भी ऐड किया. अब मैं ये जो ऑर्गेनिजम्स है, ये ऑर्गेनिजम्स को यहां पर अरेंज करता हूं. सो फर्स्ट ऑर्गेनिज्म, यहां इवोल्यूशन बेसिस पर मैं इसको क्या करूंगा, लूंगा. इसमें पहला ऑर्गेनिज्म जो इन्होंने लिया, दैट इज मोनेरा. ओके, नाउ किंगडम मोनेरा. हमने ऑलरेडी सेल ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट के अंदर देखा है, ऑलरेडी हमने इसको स्टडी किया है सेल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कि मोनेरा सभी तरीके के प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कंसिस्ट करता है. सेल टाइप क्या हुआ अब यहां पर, प्रोकैरियोट, ठीक है? नाउ द मोनेरंस आर द फर्स्ट ऑर्गेनिज्म हु केम ऑन द अर्थ. पहले ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो अर्थ पर आए, दैट इज प्रोकैरियोट्स. क्यों, इसके पीछे वजह क्या है, इसके पीछे कॉज क्या है? बिकॉज द प्रोकैरियोटिक सेल इज एन सिंपल सेल एज कंपेयर टू यूकैरियोटिक सेल. यू नो दैट प्रोकैरियोटिक सेल आर सिंपल एंड द यूकैरियोटिक इज कॉम्प्लेक्स. सो पहले सिंपल आएगा, फिर उसके बाद में कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर कन्वर्जन होगा. तो अब मोनेरंस हो गए यूनिसेलुलर, देखो सेल टाइप प्रोकैरियोट्स, और बॉडी ऑर्गेनाइजेशन यूनिसेलुलर. तो मोनेरंस हुए कैसे, यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स. यहां पर इन्होंने क्या किया, सब यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स मोनेरा के अंदर डाल दिए. ओके, अब हम आगे जाएंगे. मोनेरा के बाद में ही इंक्लूडेड दी प्रोटिस्टा. आफ्टर मोनेरा ही इंक्लूडेड दी प्रोटिस्टा. कैसे, अब यूनिसेलुलर प्रोकैरियोट्स थे, इवोल्यूशन में क्या होगा, प्रोकैरियोटिक का कन्वर्जन, प्रोकैरियोटिक का जो कन्वर्जन है, द प्रोकैरियोटिक कन्वर्ट्स इनटू द यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, कॉम्प्लेक्सिटी. लेकिन अभी इतनी इनके अंदर मॉडिफिकेशन नहीं हुए है, इतना मॉडिफिकेशन इनके अंदर नहीं हुआ जो इनको मल्टी सेलुलर बना दे. तो अब प्रोटिस्टा भी क्या है, यूनिसेलुलर है. तो यहां पर ले लेते हैं हम, दीज आर यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स, यूनिसेलुलर जो सिंगल सेल कंसिस्ट करते हैं, लेकिन दे आर यूकैरियोट्स, ठीक है? अब यहां से ऊपर जाएंगे, आप लोगों ने पहले ही इसको राइट कर लिया होगा, तो अब मैं इसको निकाल देता हूं यहां से. इसको अंडरस्टैंड करना जरूरी है अच्छे से. अब इसको हम आगे लेकर जाएंगे. अब
ये यूनिसेलुलर थे। मॉडिफिकेशन क्या होना चाहिए आगे इवोल्यूशन के अंदर, यूनिसेलुलर कन्वर्ट्स टू मल्टी सेलुलर नेचर, ये मॉडिफिकेशन होना चाहिए। तो इसलिए आगे इन नेक्स्ट कंडीशन प्रोटिस्टा कन्वर्ट्स टू फंगाई, ठीक है। अब यहां पर एक बात देखिए आप, फंगाई मल्टी सेलुलर है तो हमको मल्टी सेलुलर सभी एक इसके अंदर लेना पड़ेगा। यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म इज ए बेसिक ऑर्गेनिजम्स और आर द बेसिक ऑर्गेनिजम्स और पायोनियर ऑर्गेनिजम्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स। सो प्रोटिस्टा के अंदर मल्टी सेलुलर में सबसे सिंपलेस्ट पार्ट जो है वो फंगाई का है। फंगाई आर मल्टी सेलुलर बट दे आर सिंपल, ठीक है। अब कॉम्प्लेक्सिटी के अंदर जाना है, लेकिन नॉन मूवेबल ऑर्गेनिज्म अगर हमको लेना है दैट इज एन प्लांटी, ये भी मल्टी सेलुलर है। और कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ आपको जाना है और मूवेबल ऑर्गेनिजम्स लेना है तो थर्ड दैट इज एन एनिमालिया। अब इन सब को हम एक कैटेगरी देंगे, वो कैटेगरी कौन सी होगी, मल्टी सेलुलर यूकैरियोट्स, मल्टी सेलुलर यू कैरियर्स, ठीक है। अब ये जो अरेंजमेंट इनकी हो गई ये कैसे हो गई, ऑन द बेसिस ऑफ इवोल्यूशन, कैसे हो गई ये, इट इज ऑन द बेसिस ऑफ इवोल्यूशन, ठीक है। अब हमारे कितने कैरेक्टर यहां आ गए, हमारा एक इवोल्यूशन एक कैरेक्टर आया, उसके बाद यूनिसेलर यूनिसेलर मल्टीसेलर बॉडी ऑर्गेनाइजेशन सेकंड कैरेक्टर आया, प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल टाइप थर्ड कैरेक्टर आ गया, ठीक है। अब फोर्थ कैरेक्टर, इसके अंदर हमको मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो मैंने इस तरह के क्यों इनको सेपरेट किया, इसकी वजह क्या, इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। यहां फंगाई और एनिमालिया बोथ आर हेटरोट्रॉपिक, फंगाई और एनिमालिया बोथ आर हेटरोट्रॉपिक, ठीक है। सम मोनेरन्स आर ऑटोट्रॉपिक, सम प्रोटिस्टेंट्स आर ऑटोट्रॉपिक एंड ऑल प्लांट्स आर ऑटोट्रॉपिक, सीधे इसको बताया, इसके साथ सीधे ले लिया। सम मोनेरन्स आर हेटरोट्रॉपिक, सम प्रोटिस्टेंट्स आर हेटरोट्रॉपिक एंड मोस्ट और द ऑल फंगाई आर हेटरोट्रॉपिक, अगेन सम मोनेरन्स आर हेटरोट्रॉपिक, सम प्रोटिस्टेंट्स आर हेटरोट्रॉपिक, अगेन ऑल एनिमल्स आर हेटरोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स, यू ऑलरेडी नो दैट, हेटरोट्रॉपिक एंड ऑटोट्रॉपिक। मैं फिर भी आपको यहां पर इसको थोड़ा सा और सिंपल कर लेता हूं तो आपके और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। अभी इसको सिंपल करना मतलब क्या करना है मुझे, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन के अंदर सम ऑर्गेनिजम्स आर ऑटोट्रॉपिक एंड सम ऑर्गेनिजम्स आर हेटेरोट्रॉपिक। आप लोगों ने इसे अलग अलग तरीके से पढ़ा होगा, ऑटोट्रॉपिक दे प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल, ये क्या करते हैं, प्रोड्यूसेस ओन फूड मटेरियल, खुद का फूड खुद बनाते हैं। लेकिन हेटेरोट्रॉपिक दे आर डिपेंड ऑन, अब ऑटोट्रॉपिक प्रोड्यूसेस ओन फूड मटेरियल, हेंस दे आर कॉल्ड एज द प्रोड्यूसर्स, इन्हें क्या कहेंगे हम, प्रोड्यूसर्स, दे डिपेंड ऑन प्रोड्यूसर्स। ये किन पर डिपेंड है, ये प्रोड्यूसर पर डिपेंड है, दे कांट प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल, ये इनका खुद का फूड मटेरियल बना नहीं सकते। अब यहां पर आ जाओ आप, अब ऑटोट्रॉपिक अगेन टू टाइप्स, इसमें भी दो टाइप है, एक कीमो ऑटोट्रॉपिक, कीमो ऑटोट्रॉपिक, कीमो ऑटोट्रॉपिक ये खुद कुछ केमिकल रिएक्शंस के जरिए से एनर्जी रिलीज करते हैं एंड दैट एनर्जी विल बी यूज्ड टू प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल। ठीक है, अगर हमको खुद की खुद का फूड खुद को बनाना है तो हमें एनर्जी की जरूरत है, एनिमल्स कांट गेट डायरेक्ट एनर्जी, एनिमल डायरेक्ट एनर्जी ले नहीं सकते, एज वेल एज फंगाई कांट गेट डायरेक्ट एनर्जी, फंगाई भी डायरेक्ट एनर्जी नहीं ले सकते। अब रहा प्रॉब्लम फिर इनका, किनका, प्रोटिस्टा मोनेरा और प्लांटिका, इसमें कुछ प्लांट सब प्लांट्स
कुछ प्रोटेस्टेंट्स और कुछ मोनेरंस, ये लोग इंटरनली नेचुरल एक मैकेनिज्म शो करते हैं। उस मैकेनिज्म के जरिए से दे कैन ट्रैप एनर्जी फ्रॉम द सन, वो सन के जरिए से एनर्जी ले सकते हैं, और दे कैन प्रोड्यूस देयर ओन एनर्जी बाय देयर केमिकल रिएक्शंस। जो खुद की एनर्जी प्रोड्यूस करके, मतलब केमिकल रिएक्शंस के जरिए से, दैट एनर्जी दे विल बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ प्रोडक्शन ऑफ द फूड मटेरियल। एंड सम ऑर्गेनिजम्स यूजेस द एनर्जी फ्रॉम द सन, दे कैन ट्रैप द एनर्जी फ्रॉम द सन बिकॉज दे हैव इन द स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म लाइक क्लोरोप्लास्ट। दे ट्रैप द एनर्जी फ्रॉम द सन एंड प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल। दो कंडीशन मैंने यहां आपको बताए। एक कंडीशन क्या बताई, द ऑर्गेनिजम्स यूजेस देयर ओन एनर्जी विच इज प्रोड्यूस्ड बाय द केमिकल रिएक्शंस और इंटरनल केमिकल रिएक्शंस, एंड विद द हेल्प ऑफ दैट एनर्जी दे प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल। ये एक नेचर मैंने आपको बताया। और दूसरा नेचर मैंने आपको क्या बताया, दे ट्रैप द एनर्जी फ्रॉम द सन, ये सन से एनर्जी को ट्रैप करते हैं, एंड दैट एनर्जी दे विल बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ प्रोडक्शन ऑफ द फूड मटेरियल। इज इट क्लियर? अब मैंने दो कंडीशन आपको बताए। ये दोनों कंडीशन, इसमें से जो पहली कंडीशन थी जिसमें केमिकल रिएक्शन के जरिए से एनर्जी क्रिएट की जा रही थी, एंड दैट एनर्जी विल बी यूजफुल फॉर द पर्पज ऑफ फूड प्रोडक्शन, दैट इज द कंडीशन इज एन कीमो ऑटोट्रॉपिक नेचर। उसे क्या कहते हैं, कीमो ऑटोट्रॉपिक नेचर। कीमो, केमिकल रिएक्शंस के जरिए से एनर्जी प्रोड्यूस की जाएगी। नाउ दैट एनर्जी ऑटोट्रॉपिक, दैट एनर्जी विल बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ प्रोडक्शन ऑफ द फूड मटेरियल। वो एनर्जी खुद के फूड मटेरियल बनाने के लिए यूज की जाएगी। और सेकंड कंडीशन जो मैंने आपको बताया था, दैट इज दे ट्रैप द सनलाइट, सनलाइट फोटो, दे ट्रैप द सनलाइट एंड दैट एनर्जी दे विल बी यूज फॉर द पर्पज ऑफ प्रोडक्शन ऑफ देयर ओन फूड मटेरियल, दैट इज ऑटोट्रॉपिक। ओके, यहां पर आपको यह क्लियर हुआ होगा। अब कीमो ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स का नेचर आपको मोनेरंस में मिलेगा। तो आप मोनेरन को ले लो, इन दैट सम आर सम, एक ही बार लिख लेता हूं, सम ऑर्गेनिजम्स आर कीमो ऑटोट्रॉपिक। अब इसके बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी सेल ऑर्गेनाइजेशन में स्टडी किया हुआ है। आर की बैक्टीरिया है, मेथानोजेनिक बैक्टीरिया हो गए, ये खुद की एनर्जी खुद प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। एंड सम मोनेरंस लाइक सियानो बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन अलगे हम जिसे कहते हैं, दैट गेट दी और ट्रैप दिस एनर्जी फ्रॉम सनलाइट, दैट इज फोटो ऑटोट्रॉपिक, फोटो ऑटोट्रॉपिक। ध्यान रखो, मेरा हर स्टेटमेंट तुमको अच्छे से लिसन करना होगा और वो स्टेटमेंट को आपको लिखते चलना होगा। हर स्टेटमेंट यहां पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैंने यहां पर आपको एग्जांपल्स दिए थे, ये एग्जांपल्स लिख कर ले लो। अब यहां पर एक एग्जांपल दिया मैंने आपको सियानोबैक्टीरिया, ये एग्जांपल यहां लिख लेता हूं, एग्जांपल ब्लू ग्रीन अल्गी BGA, दैट इज एन सियानोबैक्टीरिया, ठीक है। अब यह हो गया मोनेरंस, और मोनेरंस का मोड ऑफ न्यूट्रिशन यहां पर क्लियर हो गया, ठीक है। अब यहां से आगे प्रोटिस्टेंस, प्रोटिस्टेंस के अंदर तीनों नेचर आपको मिलेगा, उसमें से कीमो ऑटोट्रॉपिक नेचर तो बहुत कम मिलेगा, लेकिन प्रोटिस्टेंट के अंदर आपको फोटो ऑटोट्रॉपिक और ऑटोट्रॉपिक दोनों भी नेचर आपको मिलेंगे, ठीक है। अब इसमें कैसे होगा, तो प्रोटिस्टेंस का मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इन दैट सम ऑर्गेनिजम्स, इन दैट सम ऑर्गेनिजम्स आर फोटो ऑटोट्रॉपिक। सिर्फ ऑटोट्रॉपिक कहा तो समझ जाने का है आपको फोटो ऑटोट्रॉपिक, लेकिन दोनों भी नेचर उसके अंदर आते हैं। अभी यहां पर इनके अंदर से फोटो ऑटोट्रॉपिक नेचर मिलता है, इसलिए मैंने यहां पर लिखा है फोटो ऑटोट्रॉपिक। एंड सम आर हेटेरोट्रॉपिक, दे कैन प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल। तो फोटो ऑटोट्रॉपिक के अंदर आप लोग बहुत सारे ऑर्गेनिज्म देख सकते हो, एज डायनोफ्लैजेलेट्स, नाम याद रखो, क्रिसोफाइट्स, डायनोफ्लैजेलेट है, क्रिसोफाइट्स हैं। आप उसके अंदर यूग्लिनॉइड्स भी ले सकते हो, लेकिन यूग्लिनॉइड ये जो है ये दोनों तरीके से फूड मटेरियल तैयार करते हैं। अगर इनको लाइट एनर्जी मिल गई तो ये क्या करेंगे, फोटोट्रॉपिक नेचर शो करेंगे। अगर इनको लाइट एनर्जी अवेलेबल नहीं है तो ये हेटरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म बन जाएंगे, कन्वर्ट हो गए।
और अमीबा पैरामेशियम प्रोटोजोन्स हम उन्हें कहते हैं, अमीबा पैरामेशियम जो है तो ये हेटेरोट्रॉपिक नेचर शो करते हैं। इज इट क्लियर? स्पोरोजोन्स भी है, जैसे मलेरियल पैरासाइट जिसे हम नाम देते हैं मलेरियल पैरासाइट दैट्स एन प्लाज्मोडियम, ठीक है, तो ये हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म है जो दूसरों पर डिपेंड है, ठीक है। अब यहां पर होगा प्रोटिस्टा, अब इस पर आ जाएंगे हम प्लांटी फंगाय एनिमालिया की तरफ। इसमें प्लांटी ये ऑटोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म हो गए, कंप्लीटली ऑटोट्रॉपिक, ठीक है। अब फंगाय दे आर कंप्लीटली हेटरोट्रॉपिक, ये कैसे हैं? हेटेरोट्रॉपिक है, लेकिन हेटरोट्रॉपिक में भी दो नेचर इनके अंदर मिलते हैं, सैप्रोफाइटिक और डीकंपोजिशन, सैप्रोफाइटिक और सेकंड है डीकंपोजिशन। सैप्रोफाइटिक स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म के बॉडी पर आ जाना, सम फॉर एग्जांपल देखो यहां पर ये ऑर्गेनिज्म है, अब ये ऑर्गेनिज्म के ऊपर ये फंगा है, ये क्या करेगा, ये ऑर्गेनिज्म के अंदर जो न्यूट्रिशियस मटेरियल है इसको अब्सॉर्ब करेगा, इसे कहते हैं सैप्रोफाइटिक नेचर, ठीक है। और डीकंपोजिशन ये क्या करेगा, सीधे इसको खाते जाएगा, या तो सीधे इसका डीकंपोजिशन करेगा, डीकंपोजिशन तो आपको ऑलरेडी मालूम है, ठीक है। सो हेटरोट्रॉपिक नेचर के अंदर फंगा आपको सैप्रोफाइटिक और डीकंपोजिशन दोनों तरीके से मिलेंगे। अब एनिमालिया की तरफ हम आएंगे, तो एनिमालिया आर कंप्लीटली हेटरोट्रॉपिक, हेटरोट्रॉपिक, लेकिन अब हेटरोट्रॉपिक के अंदर और कौन कौन से नेचर इनके अंदर मिलते हैं? तो हेटरोट्रॉपिक के अंदर इनके अंदर एक मिलता है कंज्यूमर, ये डायरेक्ट कंज्यूम करने वाले या तो एब्जॉर्ब करने वाले। सेकंड आपको इनके अंदर मिलेंगे पैरासाइट, अदर ऑर्गेनिज्म पर जाकर अपना फूड मटेरियल अवेलेबल करना, ये पैरासाइटिक नेचर आपको यहां पर मिलेंगे। सो हेटरोट्रॉपिक नेचर एनिमल्स के अंदर आपको इस तरीके से देखने को मिलेंगे। इवन ऑल्सो आप इसके अंदर सैप्रोफाइटिक नेचर भी देखोगे, किसमें? एनिमल्स के अंदर सम आर सैप्रोफाइटिक, सम आर होलोजोइक। अब होलोजोइक नेचर ये सैप्रोफाइटिक के लिए कैसे लिया जाता, सैप्रोफाइटिक भी है, पैरासाइटिक भी है, कंज्यूमर भी, इसलिए इसे इनको क्या कहा जाता, होलोजोइक भी कहा जाता है। सो दीज आर ऑल कैरेक्टर्स, ये सभी कैरेक्टर हम यहां पर ले लिए, दैट आर used for the purpose to categorize the animal, sorry, the different type of living organism. अलग अलग तरीके के लिविंग ऑर्गेनिज्म को categorize करने के लिए क्या किया इन्होंने, इसको यूज किया। Isn't it? अब यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, मैंने यहां पर क्या किया, आपको सारे कैरेक्टर एक फिगर में बताए और आपको जो शीट दिया है उसके अंदर एक टेबल दिया है, अब वो टेबल के अंदर सारे कैरेक्टर अरेंज किए, आप वो टेबल को अच्छे से पढ़ लो। मैंने यहां पर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के थ्रू आपको बताया, आप इसके अंदर समझ लो अच्छी तरीके से, ठीक है। और वहां पर आपको मैंने शीट के अंदर टेबल फॉर्मेट में दिया, उसको अच्छे से पढ़ लो, वैसे यहां पर समझ में आ गया उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो दीज आर ऑल थिंग्स आर प्रेजेंट इन दी फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, ओके। बट फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन इट इज एक्सेप्टेड बाय एक्सेप्टेड यूनिवर्सली एक्सेप्टेड, इसको यूनिवर्सली एक्सेप्ट किया, लेकिन अब इसके अंदर कुछ ड्रॉबैक भी है, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर कुछ ड्रॉबैक भी है। अब वो ड्रॉबैक किस तरीके से हम उसको ड्रॉबैक के अंदर लेना, ऐसे मैं नहीं समझता, लेकिन हमने उसको क्या किया, मतलब आपको समझने के लिए उसको डिफरेंशिएट कर दिया, वो ड्रॉबैक आपको सामने ला दिए। वैसे एनसीईआरटी के अंदर ड्रॉबैक के नाम से ये ऐसा कुछ दिया नहीं है, क्यों, ड्रॉबैक के नाम से कोई पॉइंट उन्होंने दिया नहीं है। अब क्या है, अब इसके अंदर पहली चीज, आप जब एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एनसीईआरटी पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा वहां पर, वैसे मैं यहां पर पूरा समझा दे रहा हूं इसलिए पढ़ने की भी जरूरत नहीं रही। तो उसके अंदर क्या है, सीयर दैट इज प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा इंक्लूडेड द ऑर्गेनिजम्स। अब यहां पर एक ऑर्गेनिज्म है दैट इज क्लोरेला, ये एक ऑर्गेनिज्म है, और एक ऑर्गेनिज्म प्रोटिस्टा के अंदर आपको देखने को मिलेगा दैट इज क्लैमिडोमोनास, क्लैमिडोमोनास, ये दो ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। एक्चुअली दीज आर द अल्गी, देखो एक्चुअली अल्गी, और अर्लियर लिनास के पीरियड में एक
हाँ लिनास के पीरियड के अंदर अगर हम देखोगे तो क्लोरेला और क्लाइमिडोमोनास अर्लियर प्लेस्ड इन द किंगडम प्लांटी, तो ये स्टेटमेंट यहां पर लिखा हुआ नजर आएगा आपको, अर्लियर प्लेस्ड इन प्लांटी, इसको पहले प्लांटी के अंदर दिया, एक्चुअली ये अलगी है, ये दोनों भी क्या है, बोथ आर अलगी, ये दोनों भी अलगी है, लेकिन फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के वक्त में क्या किया, क्लोरेला और क्लाइमिडोमोनास विथ, अब ये विथ कौन से हैं, विथ जो आपको मालूम है दैट इज अमीबा एंड पैरामेशियम, अमीबा एंड पैरामेशियम, ये दो ऑर्गेनिज्म आपको मालूम है जो पहले से ही प्रोटिस्टा के अंदर है, लेकिन अमीबा एंड पैरामेशियम बोथ हैविंग मूविंग नेचर, दोनों का भी नेचर कैसे है, बोथ हैविंग मूविंग नेचर, पैरामेशियम विद द हेल्प ऑफ सिलिया एंड अमीबा विद द हेल्प ऑफ सीडोपोडिया, इसके जरिए से क्या होते हैं वो मूविंग नेचर शो करते हैं, वन प्लेस टू अनदर प्लेस जाते हैं, तो पहले क्लासिफिकेशन के अंदर अर्लियर दे आर प्लेस्ड इन, यहां पर देता हूं अर्लियर प्लेस्ड इन एनिमालिया, अब जिन ऑर्गेनिजम्स को पहले एनिमालिया के अंदर प्लेस किया गया था, यहां पर जिन एनिमल्स को पहले प्लांटी के अंदर प्लेस किया गया था, अब ये चारों ऑर्गेनिजम्स आए हैं प्रोटिस्टा के अंदर, आप इसको ड्रॉबैक समझ सकते हो, इसमें से अमीबा और पैरामेशियम उसके सारे कैरेक्टरिस्टिक नेचर ये प्रोटिस्टा के शो करता है, लेकिन क्लोरेला और क्लाइमिडोमोनास इनके मोस्ट ऑफ द कैरेक्टर प्लांट से रिलेट है, मोस्ट ऑफ द कैरेक्टर अलगी से रिलेट है, इसलिए अभी मॉडर्न कंडीशन के अंदर बोथ आर इन द प्लांटी, मॉडर्न कंडीशन के अंदर दोनों प्लांटी में, लेकिन आप जब किंगडम फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन आप जब कंसिडर करते हो तो दोनों को भी आपको कहां लेना पड़ेगा, इन द प्रोटिस्टा, इन द प्रोटिस्टा, इसकी वजह भी ये है क्योंकि प्रोकैरियोट्स में ब्लू ग्रीन अलगी दैट इज सियानोबैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन अलगी से अलगी बने तो पहले यूनिसेलुलर अलगी के अंदर वो क्लोरेला आता है, तो क्या किया यहां पर फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन इवोल्यूशनरी अरेंज करते वक्त मोनेरा के बाद प्रोटिस्टा लिया है, वैसे तो ब्लू ग्रीन अलगी और ब्लू ग्रीन अलगी से डायरेक्ट प्लांटी जाना चाहिए था, लेकिन ये डायरेक्ट नहीं होगा तो क्या होगा, वाया प्रोटिस्टा जाएगा, तो इसलिए दे आर प्लेस्ड अंडर द प्रोटिस्टा, इज इट क्लियर, और इनका मूविंग नेचर था इसलिए एनिमालिया के अंदर था, लेकिन मूविंग नेचर तो स्पेसिफिक लोकोमोटरी ऑर्गन की वजह से है, इसलिए सिंगल सेलर ऑर्गेनिज्म होने की वजह से क्या हुआ उसको प्रोटिस्टा में डाला, ये भी दोनों भी सिंगल सेलर है, ये भी दोनों भी सिंगल सेलर है, सो बोथ आर इन द प्रोटिस्टा, मैंने आपको एक ड्रॉबैक यहां पर क्लियर किया, अब सेकंड थिंग मुझे यहां पर आपको बताना है, सेकंड कंडीशन, देयर इज नो प्लेस फॉर वायरसेस, नो प्लेस फॉर वायरसेस, देखो अब वायरसेस के अंदर अकेला वायरस नहीं है, वायरस के अंदर वायरॉइड्स भी हैं, वायरसेस के अंदर आपके प्रायोन्स भी है, ठीक है, और वायरसेस के अंदर ठीक है बस हो गए दोनों, बैक्टीरियोफेजेस भी है उसको भी ले लो, बैक्टीरियोफेजेस भी है सभी ले लो, बट दे हैविंग नो प्लेस इन द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, दोनों इनको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर जगह नहीं दिया, अभी आज आप देखो कि ये वायरस ने कितना बड़ा हाहाकार मचा दिया पूरे दुनिया के अंदर, बराबर है, आपका कोरोना वायरस ले लो, ये वायरस मल्टीप्लाई भी होता है, रिप्रोडक्शन इट इज ए मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर फॉर द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ओके, और ये रिप्रोड्यूस होता है, रिप्रोड्यूस भी होता है और मॉडिफिकेशन भी शो करता है, तो आप इसको लिविंग नहीं कह सकते, आप इसको लिविंग नहीं कह सकते क्या, यू शुड से दैट इज दे आर लिविंग, उन्हें आपको लिविंग कहना पड़ेगा, लेकिन देर आर टू थिंग, इफ दे आर प्रेजेंट इन द बॉडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और इन द सेल, इफ मैं कंडीशन क्या कह रहा हूं यहां पर आप ठीक से समझ लो, इफ दे आर प्रेजेंट इन द living cell then they are living and if they are present outside the cell then they are non-living,
दो स्टेटमेंट मैंने आपको यहां कहा, एक तो क्या ये लिविंग सेल के अंदर है तो वो लिविंग है वहां पर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर ये आउटसाइड लिविंग सेल हो गए, आउटसाइड ऑर्गेनिज्म हो गए, तो अब ये मल्टीप्लीकेशन नहीं कर सकता। दे लॉस देयर मल्टीप्लाइंग एबिलिटी और रिप्रोड्यूसिंग एबिलिटी एंड हेंस दे आर नॉट कम्स अंडर द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। तो जिनको हम लिविंग भी नहीं कह सकते और नॉन लिविंग भी नहीं कह सकते, उनको कैसे यहां पर जगह दे सकते हो आप? इट इज इंपॉर्टेंट थिंग, एंड हेंस ही नॉट प्लेस्ड वायरसेस इन द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट और एक लास्ट कंडीशन मुझे आपको यहां बताना है, लाइकेंस, इनका भी नाम आपने सुना होगा। लाइकेंस दो ऑर्गेनिज्म एक साथ है, यहां पर फंगाई है और अलगी है। अलगी फंगाई कैन प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल बिकॉज दे आर हेटरोट्रॉपिक। अलगी दे प्रोड्यूस देयर ओन फूड मटेरियल बट दे कांट एब्जॉर्ब द रॉ मटेरियल विच इज रिक्वायर्ड फॉर द प्रोडक्शन ऑफ द ओन फूड मटेरियल। समझ में आ रहा आपके? फंगाई खुद का फूड मटेरियल खुद नहीं बना सकता, और अलगी बना सकते हैं लेकिन उसको कुछ रॉ मटेरियल की जरूरत गिरती है जो फूड मटेरियल बनाएगा। फिर क्या होगा? तो अलगी क्या करेगा, फंगाई से वो रॉ मटेरियल अवेलेबल करा के लेगा, और फंगाई क्या करेगा, अलगी से उसको फूड मटेरियल अवेलेबल कराएगा। इसलिए दोनों मिलकर लाइकेंस बने, दोनों मिलकर लाइकेंस बने। जबकि अलगी प्लांटी के अंदर है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर, और प्रोटिस्टा सेपरेट किंगडम है। जब दोनों सेपरेट है और दोनों एक साथ लाइकेंस के अंदर आए तो हम इसको यहां कंसिडर ही नहीं कर सकते, वी कान कंसिडर हेयर। हेंस विटाकर also नॉट कंसिडर द लाइकेंस इन द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। सो दीज आर थ्री ड्रॉबैक मैंने आपको यहां पर डिस्कस किया, दीज आर थ्री ड्रॉबैक्स ऑफ द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। हेयर द फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन इज फिनिश्ड। इसके अलावा सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन भी है जो आपको आगे देखना है, ठीक है। इसके अलावा थ्री डोमेन क्लासिफिकेशन भी है। अब थ्री डोमेन जो है इसको मैं आपको यहां पर क्लियर करता हूं, और सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन जस्ट आपको इंट्रोड्यूस कराता हूं। आपको यहां पर हर चीज समझ के लेना जरूरी है, ठीक है। लेक्चर थोड़ा सा बढ़ जा रहा है लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं, हमको यहां पर ये खत्म करना है, एंड करना है। मैं एकदम शॉर्ट हार्डली 5 मिनट्स के अंदर आपको ये पूरा क्लियर करा के देता हूं। Now see here, six kingdom classification, और एक है three domain of life। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने दोनों को simultaneous क्यों लिया, पैरेलल क्यों लिया, वजह है, इसके पीछे वजह है। अब क्या है मैं आपको बता दूं, थ्री डोमेन डोमेन किंगडम के ऊपर होता है। हमने टैक्सोनॉमिक हायरार्की या तो यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन देखा है, इसमें हाईएस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन ये किंगडम है, लेकिन डोमेन को भी किंगडम के ऊपर डाल दिया, इसकी वजह है। व्हाई? आपने देखा है कि यूकैरियोट्स के अंदर प्रोटिस्टा आया, फंगाई आए, आपके प्लांट और एनिमल सब आ गए चार, ठीक है, सब यूकैरियोट्स है। तो सिंगल यूकैरियोटिक कैरेक्टर अगर आप कंसिडर करते हो तो क्या करना होगा, उसको सेपरेट डोमेन देना पड़ेगा, यूकैरिया। लेकिन मोनेरन्स में दो कंडीशंस है, अब वो कैसे हैं यहां पर आपको क्लियर करता हूं। तो थ्री डोमेन ऑफ लाइफ इज प्रपोज्ड बाय कार्ल वूज, लेडी साइंटिस्ट है कार्ल वूज, जिसने क्या किया, थ्री डोमेन ऑफ लाइफ बताए, तीन डोमेन बताए किंगडम के ऊपर। वन इज ही शोज दैट देयर इज थ्री डोमेन, इन दैट वन इज आर्की नॉट आर्ची, ठीक है, आप समझने लग जाओगे आर्ची, हाँ, लेकिन उसको आप याद रख सकते हो आर्ची के नाम से, आर्की। अच्छा, आप में कोई आर्ची का नाम से कोई अगर होगा तो ऐसे मत समझ लो कि मैंने उसको कुछ बोला है,
ठीक है, ये आर्ची, वो आर्ची परशा वगैरह नहीं कि कोई मूवी थी उसके अंदर आया था वो, ठीक है, तो उस पर से मैं बोल रहा हूं यहां पर, अगर किसी का नाम होगा तो सॉरी। अब आर्की ये एक होगा, सेकंड बैक्टीरिया, सेकंड वन इज बैक्टीरिया एंड थर्ड वन इज यूकेरिया, ओके, सो दीज आर थ्री डोमेन। अब फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर अगर हम देखेंगे तो यहां पर मैं लेता हूं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटी एंड एनिमालिया, ठीक है, ये पांच हो गए, मैंने ऊपर जगह रखी हुई है क्योंकि हमें यहां पर सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन देखना है। अब मोनेरा, मोनेरा के अंदर दो तरीके के ऑर्गेनिज्म है, एक बहुत एंशंट ओल्ड जिसे कहेंगे हम, जो किसी भी एनवायरनमेंट के अंदर जी सकते हैं, किसी भी एनवायरनमेंट में लाइव रह सकते हैं, किसी भी एनवायरनमेंट के अंदर वो रह सकते हैं, दैट इज दे कैन लाइव इन एक्सट्रीम एनवायरनमेंट, दोज आर एंशंट, बहुत पुराने, एंड कैन लाइव इन एक्सट्रीम एनवायरनमेंट, दैट आर आर्की, उन्हें क्या कहते हैं, दैट आर कॉल्ड एज द आर्की। प्रोकैरियोट्स दो में डिवाइड हो गए, अब आर्की और बैक्टीरिया बोथ आर दी प्रोकैरियोट्स, दोनों भी प्रोकैरियोट्स हैं। अब आर्की जो है तो ये क्या है, आर्की दीज आर एंशंट, सेकेंड थिंग इज दैट कैन लाइव इन एक्सट्रीम एनवायरमेंट, इन एक्सट्रीम एनवायरमेंट, ओके, एंड थर्ड थिंग इज दैट सेल वॉल, ऑल यू बैक्टीरिया जो ट्रू बैक्टीरिया होते हैं, ऑल यू बैक्टीरिया हैव इनडीड पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर, मैंने आपको सेल ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ाया था, आपको याद आ रहा होगा, उसको थोड़ा सा रिकवर कर लो या तो रिमाइंड कर लो, तो सारे ट्रू बैक्टीरिया जो है तो वह क्या कर, क्या क्या कौन सा सेल वॉल कंसिस्ट करते हैं, दैट इज पेप्टिडोग्लाइकेन लेयर, करेक्ट, बट आर्की बैक्टीरिया हैविंग सीडो पेप्टिडोग्लाइकेन, पेप्टिडोग्लाइकेन जैसा है लेकिन कंपोजिशन उससे अलग है, तो ऑन द बेसिस ऑफ सेल वॉल, सेल वॉल के बेसिस पर ये अलग हो गए दोनों भी, ठीक है। अब बैक्टीरिया ले लो, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैंने आपको पहले से भी दी, पहले से दी है, तो मोनेरा में आर्की को छोड़कर बाकी के जो बच्चे के वो सब काय में आएंगे, बैक्टीरिया के अंदर, और ऑल प्रोटिस्टा, फंगाई, प्लांटी, एनिमालिया, ऑल आर कम्स अंडर दी यूकेरिया डोमेन, ओके, मोनेरा नाउ डिवाइडेड। अब मोनेरा को डिवाइड किया इन्होंने सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन के अंदर, क्या किया, आर्की अलग कर दिए, आर्की एंड बैक्टीरिया अलग कर दिए, ठीक है, इसे ऐसे कहा जाता आर्की बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया, क्या कहा इसे, आर्की बैक्टीरिया, आर्की बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया, ठीक है। अब ये दोनों काय में आएंगे, बोथ आर कम्स अंडर दी प्रोकैरिया, बट इन थ्री डोमेन सेपरेट डोमेन इज देयर, आर्की इज सेपरेट एंड बैक्टीरिया आर सेपरेट, ओके, सो दिस इज की सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन एंड दिस इज एन थ्री डोमेन ऑफ लाइफ, कार्ल वूज ने जिसको कहा। अब कार्ल वूज ने ये जो सिक्स डोमेन ऑफ लाइफ डिस्कवर किया ऑन द बेसिस ऑफ, इसका मेन बेसिस क्या था, ऑन द बेसिस ऑफ 16S RNA, इसको किस बेसिस पर डिराइव किया, 16S RNA, क्या है 16S RNA, मैंने आपको पहले से राइबोसोम के अंदर डिफरेंशिएशन करके बताया, स्मॉल यूनिट लार्ज यूनिट, अब स्मॉल यूनिट के अंदर प्रोटीन और RNA, डिफरेंट टाइप ऑफ RNA मैंने आपको डिफरेंशिएट करके बताया था, उसमें से 16S RNA ले लो। अब ध्यान में रखो 16S rRNA, एक्चुअली 16S RNA ये rRNA है, दिस इज एन rRNA, ठीक है, rRNA इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फॉर्मेशन ऑफ द डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीन्स, एंड ऑन द बेसिस ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ प्रोटीन्स द ऑर्गेनिजम्स आर डिवाइड, अलग अलग तरीके के प्रोटीन अलग अलग ऑर्गेनिज्म बनाते हैं, क्योंकि प्रोटीन इज ए बिल्डिंग ब्लॉक, करेक्ट। अब यहां पर वो बेसिस पर इन्होंने क्या किया, इसको डिफरेंशिएट किया, इट इज अ मॉडर्न क्लासिफिकेशन, ये दोनों भी क्या है,
बोथ आर दी मॉडर्न क्लासिफिकेशन। अब मैंने मॉडर्न ये नाम लिया तो इस बेसिस पर हमको और भी क्लासिफिकेशन के टाइप्स देखना है, वो कौन से, ये तो हमने सब सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन देखे हैं, इसके अलावा ऑन द बेसिस ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टर वी हैव टू स्टडी द डिफरेंट टाइप ऑफ सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। उसके बेसिस पर हमको अलग अलग तरीके के क्लासिफिकेशन स्टडी करना है, जिसके अंदर फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन है, फिनेटिक क्लासिफिकेशन है, नेचुरल क्लासिफिकेशन है, आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन है, ये चार तरीके के क्लासिफिकेशन हमको देखना है। हम ये चारों तरीके की क्लासिफिकेशन नेक्स्ट लेक्चर के अंदर देखेंगे, ठीक है। अब ये जो सब कुछ है ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से, इसीलिए मैं यहाँ पर रुक जाता हूँ, ठीक है। अगर नहीं आया समझ में तो आप मुझे आपके जो भी डाउट्स है मुझे मेरे व्हाट्सएप के ऊपर भेज सकते हो, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।